दोस्तों आज मैं आपके लिए 5 ऐसी इन्वेंशंस लेकर आया हूँ कि जिन्होंने टेक्नोलॉजी की दुनिया को बदल कर रख दिया। इसीलिए आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल ज़ैन टेक को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें। एल्टन टॉयलेट रोबोट। दोस्तों इस मिनी रोबोट को स्पेशली आपके टॉयलेट को साफ करने के लिए डिजाइन किया गया है, जो कि काफी कम वक्त में आपके टॉयलेट को एकदम साफ कर देगा। जिसे ढक्कन के नीचे अटैच करके इसका एक बटन दबाकर ऑन करना होगा, जिसके बाद ये सफाई करना शुरू कर देगा। इस रोबोट की मदद से आप अपने आप को गंदी जगह को साफ करने से बचा सकते हो। डॉली 1। दोस्तों अगर आपको फिल्मोग्राफी का शौक है या अगर आपको वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करना बहुत पसंद है तो फिर ये डिवाइस आपकी हॉबी को इम्प्रूव करने में काफ़ी मदद करेगा, जो कि आपके मोबाइल फ़ोन से ही कंट्रोल होता है। बस आपको फ़ोन से ही इसे इंस्ट्रक्शन देनी होगी। उसके बाद ये आपकी दी गई इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके कैमरे को उसी डायरेक्शन में मूव करेगा, जिससे वीडियो काफ़ी अच्छे तरीके से रिकॉर्ड होती है, जिसे देखकर हर कोई आपकी तारीफ करेगा। फायर बॉल। दोस्तों ये छोटी सी बॉल वो कर सकती है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते, क्योंकि इसके अंदर आग को बुझाने वाला पाउडर भरा होता है। जब भी आप अपने आसपास भयानक आग देखो तो फौरन ही इस बॉल को आग के अंदर फेंक दें, जिसके बाद इसमें एक तेज धमाका होगा और इसमें से निकले पाउडर की वजह से पूरी की पूरी आग बिल्कुल बुझ जाएगी, जो कि फ्यूचर में लोगों को आग के फैलने या फिर उसकी लपेट में आने से बचाएगी। अल्ट्रा स्कीप। ये दुनिया की पहली 360 डिग्री घूमने वाली बोट है, जिसे यूनिक डिजाइन किया गया है, जिसमें एक इलेक्ट्रिक मोटर और 360 डिग्री घूमने वाली एक चेयर लगी हुई है, जो कि बोट का साइज छोटा होने पर बैलेंस बनाए रखने में मदद करती है। इस मिनी बोट पर बैठकर आप आराम से समंदर की सैर या फिर फिशिंग का लुत्फ उठा सकते हो। स्नो मेल्ट सिस्टम। दोस्तों ये कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी उन जगहों पर काफी काम आएगी जहां बहुत मिकदार में बर्फबारी होती है। ये एक तरह की वायर्स हैं और इनको सड़क के ऊपर बिछा दिया जाता है, फिर इसके ऊपर सड़क बना दी जाती है और फिर जब सर्दियों में सड़क पूरी तरह से बर्फ से ढक जाती है तो इन वायर्स को ऑन कर दिया जाता है, जिसके बाद सड़क गर्म होने लगती है और फिर बर्फ सड़क से पिघल जाती है। फिर लोगों को सड़क से गुजरने में कोई भी प्रॉब्लम पेश नहीं आती। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे जल्दी से लाइक कर दें और नीचे मौजूद लाल बटन को क्लिक करके साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें। वीडियो देखने का शुक्रिया। सब्सक्राइब करना ना भूलें।